8:27 PM नाउ। 8:27 हो गए शाम के, रात के, और हम क्रॉस कर रहे हैं अम्ब। पूरे रास्ते अभी भी बारिश थी, अब जाके थोड़ी सी बारिश रुकी है। पहाड़ों पे एंट्री कर ली है, मौसम ठंडा हो गया है, हवा साफ हो गई है। रास्ते आप देख ही रहे हो, गाड़ी अच्छा परफॉर्म कर रही है। थोड़ा सा बारिश की वजह से और स्लो और केयरफुल चलना पड़ रहा है, बट हाईवे काफ़ी अच्छा है। आप देखोगे रिफ्लेक्टर लगे हुए हैं पूरे रास्ते, और अगर आपके पास ठीक ठाक लाइट्स हैं गाड़ी में तो आप आराम से कवर कर सकते हो रात के टाइम पे भी। बेस्ट पार्ट है इसकी ट्रैफिक भी नहीं है इस टाइम पे भी, क्योंकि इस टाइम शायद हमारा वॉल्वो का और बाकी कमर्शियल ट्रैफिक भी, बसों का ट्रैफिक इस टाइम निकला नहीं है। तो या गुड, इंटरेस्टिंग, अनएक्सपेक्टेड ड्राइव, लविंग इट। चलो म्यूजिक एंजॉय करते हैं तब तक।
हाय एवरीवन, इट्स 8:42 नाउ और हमने काफ़ी चढ़ाई चढ़नी शुरू कर दी है। आपको पता नहीं कैमरा में पता चल रहा है कि नहीं चल रहा है, बट अभी हम काफ़ी इंक्लाइन ले रहे हैं और ज़बरदस्त। तो जैसा आपको दिख रहा है, ज़बरदस्त बारिश कंटिन्यूस। बारिश ने आज हमारा पूरे दिन ट्रिप पे साथ नहीं छोड़ा और टाइम पे बंद होती रही, आपको थोड़ा सा ब्रेक देती रही और फिर होती रही। बट अच्छा था यार, सो फार अच्छा लग रहा है। कुछ नया करा, कुछ डिफरेंट करा, जो आपसे शेयर करना था वो करा, खुद को जो एंटरटेनमेंट देना था वो दिया। रोड ट्रिप का एक्सपीरियंस में आपका थोड़ा एडवेंचर ना हो तो फिर क्या हो। सो काफ़ी अच्छा एडवेंचर एक्सपीरियंस रहा आज का। थोड़ा सा जाम भी मिला हमें रास्ते में जगह जगह पे, बट ओवरऑल इट वाज अ रियली गुड हाईवे। और रोड अच्छी होती है तो आप जाम को फिर भी हैंडल कर सकते हो। अगर रोड भी ख़राब है और जाम भी है, देन यू गेट इनटू अ प्रॉब्लम। चलो म्यूज़िक एंजॉय करते हैं।